completed this house almost a year back. So right now we are for the shoot. So basically this is waterfall और हमने क्या किया हुआ है, ये सारी ग्रास की पाइप्स हैं, उसके साथ में ये सॉलिड स्टोन के ब्लॉक्स हैं, उस पर हमने ये सारी कटिंग करके लगाई हुई है, तो इससे वाटरफॉल होता है और इसमें बॉटम में लाइट है इसके लिए। ये कम्प्लीटली हमने टीक स्टोन में CNC बैक में भी बैकग्राउंड में भी स्टोन है और ये भी स्टोन है, तो हमने स्टोन पे स्टोन का ओवरलैपिंग किया हुआ है। एंड टू एड मोर ब्यूटी ऑन दिस फीचर we have added this wooden ceiling, which is HPL ceiling, and we have given this cylindrical